फ्रेंड्स हमारे पास सैमसंग F12 जो है एफआरपी खोलने के लिए आया है। देखिए इस पे एफआरपी लॉक है। पहले इंटरनेट कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट कराने के बाद आगे बढ़ाएंगे, आगे बढ़ाने के बाद देखिए इस पे जो एफआरपी लॉक लगा है वो शो करने लगेगा। ये देखिए पैटर्न मांग रहा है, पैटर्न मांगने के बाद ये देखिए एफआरपी लॉक, इससे आगे नहीं बढ़ रहा है, इसके आगे हम लोग बढ़ा के बताएंगे। अभी फोन को खोल लेना है। खोलने के बाद ये जो आइडियल पॉइंट है जो कनेक्टर के पास है, डिस्प्ले के पास, उस पर आपस में शॉर्ट कर देना। शॉर्ट करने के बाद जो है कनेक्टर को लगा देना। लगाने के बाद केबल घुसा देना। केबल घुसाने के बाद डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट हो जाने के बाद जो शॉर्ट किए उसको ब्लेड की मदद से डिलीट काट देना। उसके बाद देखिए एफआरपी डन हो जाएगा। डन हो जाने के बाद देखिए सेट चालू होगा। चालू हो जाने के बाद देखिए आगे का प्रोसेस है उसे कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट हो जाने के बाद एफआरपी डन हो जाएगा 100%। चिमेरा टूल है, टूल का नाम जो चिमेरा है, चिमेरा प्रो है मेरे पास। आपको एफआरपी के लिए अनलॉक कराना है तो मेरा व्हाट्सअप नंबर दूंगा, जो आप लोग व्हाट्सअप करके एफआरपी डन करा सकते हैं। देखिए एक ही क्लिक में हो गया। सैमसंग F12 है।